टॉप 5 मोस्ट डिमांडिंग एग्जॉस्ट यहाँ पर होने वाले हैं जो हमने रखे हैं सारे। चेक करो गाइस R9 में कितना बेस आ रहा है। अरे भाई बहुत लाउड है यार। तो भाई चलते हैं फिर गौरव भैया की शॉप की तरफ। तो मिलते हैं सीधा गौरव भैया की शॉप पे अब। सो हे गाइस, हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस कैसे हैं आप लोग? आई होप सब बढ़िया बढ़िया होंगे। तो जैसे कि हम लोग आप देख रहे हैं कि हम लोग आ चुके हैं गौरव भैया की शॉप पे। तो ये रही अपनी RS 200। तो अभी इसमें लियो विंस लगा रखा है हम लोगों ने, तो इसको निकालते हैं फटाफट से। एंड टॉप 5 मोस्ट डिमांडिंग एग्जॉस्ट। तो गाइस आज हम लोग दिखाने वाले हैं टॉप 5 बेस एग्जॉस्ट जो कि अंडर 6000 7000 के अंडर में जो कि सारे एग्जॉस्ट आने वाले हैं। तो एग्जॉस्ट निकालते हैं हम लोग फटाफट से और दिखाते हैं आपको कौन कौन से एग्जॉस्ट होने वाले हैं। तो चलते हैं अंदर भैया की शॉप में। एंड तो गाइस सबसे पहला एग्जॉस्ट होने वाला है जो कि हमारा ये R9 रेसिंग एग्जॉस्ट जो कि अपने फराज की गाड़ी में भी पड़ा हुआ है NS 200 में, जो कि आपने देखा हो काफ़ी अच्छी फिनिशिंग है। तो फर्स्ट एग्जॉस्ट हमारा R9। तो भाई जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, हम लोग ने अपना लियो विंस एग्जॉस्ट हटा दिया और R9 आ चुका है हमारे हाथ में। R9 आ गया है। तो R9 लगाने वाले हैं फटाफट से इसमें। तो फराज को मैं कैमरा पकड़ा देता हूँ। तो भाई R9 लगाने वाले हैं इसमें, संभाल के, हाथ बचा के। बहुत सही। पहले भाई लोग को लुक चेक कराते हैं। अरे भाई बड़ा लग रहा है काफ़ी। बोल्ट से हल्का हल्का लगा दो बोल्ट, वरना वो। तो भाई इस तरीके का कुछ लुक आने वाला है R9 का RS के ऊपर। तो काफ़ी सेक्सी सा लग रहा है, काफ़ी बड़ा सा लग रहा है, पीछे से भी काफ़ी बड़ा लग रहा है। तो अब स्टार्ट कर देते हैं बाइक को एंड साउंड चेक करते हैं। साउंड सुनाते हैं आपको कि इसका साउंड कैसा होने वाला है। ओ भाई सही है यार, क्या बहुत सही साउंड है। आ रहा है यार, क्या शानदार साउंड है। चेक करो गाइस, बहुत स्मूथ साउंड है, बहुत ज़्यादा स्मूथ साउंड है। वाओ, क्या बात है, कितना बेस है भाई। तो चेक करो गाइस R9 में कितना बेस आ रहा है। तो गाइस काफ़ी स्मूथी साउंड हो रखा है, चेक कर सकते हो आप लोग। तो प्राइस में थ्रॉटल दे रहे हैं, चेक करो साउंड। यार R9 तो भाई भाई बहुत खतरनाक, बहुत खतरनाक, काफ़ी अच्छा साउंड आ रहा है, बहुत अच्छा, मज़ा आया, बहुत एक नंबर ऐसा वसूल एग्जॉस्ट है भाई ये। तो गाइस जो भी हम लोग एग्जॉस्ट दिखा रहे हैं लगभग ये 7 to 8000 के अप्रॉक्स मिल जाएंगे आपको। तो R9 चेक कर लिया, अब इसको हटाते हैं एंड सेकंड एग्जॉस्ट को लेके आते हैं। तो गाइस अब हम लोग ट्राई करने वाले हैं योशीमुरा R77। कैसे है ये सीधा? अच्छा चाइनीज़ में लिखा है, ओके। तो ये R77 एग्जॉस्ट अब हम लोग लगाने वाले हैं। सही है, सब प्रोटेक्टेड रहेगा। तो लुक देखो। तो गाइस लुक चेक कर सकते हैं योशीमुरा का भी काफ़ी सही आ रहा है। कातिल। तो कर दें स्टार्ट, क्या कहती हैं? स्टार्ट कर दो, बिना देरी के कर देते हैं इसको स्टार्ट। R9 बेस तो नॉर्मल आइडल पे सुन, अब उसकी भी इतनी है तो थोड़ा सा थ्रॉटल बढ़ाओ। हाँ। बेस काफ़ी स्मूथ ही है भाई, थोड़ी सी स्मूथ ज़्यादा है उससे। तुम दो में पकड़, हाँ पकड़ो या फिर नहीं, गर्म नहीं है, पकड़ो ऊपर पकड़ो, गर्म नहीं है। बेस होने के साथ साथ ये लाउड भी है, काफ़ी ज़्यादा लाउड है, मगर बेस अच्छा है। हाँ बेस बहुत अच्छा है काफ़ी इसका। स्मूथ बेस है।
तो गाइस अभी हम लोग ने लगा लिया योशीमुरा। अब इसके बाद लगाते हैं हम लोग एक्रापोविक। तो चेंज करते हैं इसको। तो गाइस अब हम लोग ट्राई करने वाले हैं एक्रापोविक। कौन सा ये हेक्सागन? नहीं एक्रापोविक डबल बैरल। एक्रापोविक का डबल बैरल एग्जॉस्ट होने वाला है, देख सकते हैं। ये इसको भी बोलते हैं डबल बैरल। तो लगाते हैं इसको फटाफट से। ये चेक करो गाइस, काफ़ी सेक्सी लग रहा है। कार्बन ब्लैक की इसकी जो फिनिश है ना, ये बहुत सेक्सी लग रही है, क्योंकि बाइक के साथ कुछ पार्ट्स के साथ ये मैचिंग कर रही है। तो गाइस एक्रापोविक का भी ये डबल बैरल हम लोग ने एग्जॉस्ट इसमें फिट कर दिया है। थोड़ा सा डर्टी हो रहा है, माइंड मत करना गाइस, क्योंकि ये काफ़ी टाइम से ये रखे हुए एग्जॉस्ट हैं अभी। तो अभी हम लोग इसको क्लीन भी नहीं किया है, ऐसे ही हम लोगों ने पुट कर दिया है इसको। तो स्टार्ट करते हैं बाइक 2 1। भाई ये भी सही है, ये भी सही है। काफ़ी लाउड है ये भी, मगर अच्छा है। बेस है, नॉर्मल है। नॉर्मल आइडल पे आप अगर चलाते रहते हैं सिटी में तो मुझे नहीं लगता कोई चालान कटने वाला है इससे। सच में नहीं कटने वाला है भाई, मजाक नहीं कर रहा हूँ। चेक करो, फिर से साउंड सुनाता हूँ एक बार। अरे यार फिर बंद हो गया। GoPro मेरा गर्म हो रहा है। लगता है आपको कि इससे कोई चालान हो सकता है? कोई चालान की कोई टेंशन नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ ये एग्जॉस्ट जो मिलने वाले हैं सारे, ये गौरव भैया की शॉप पे मिलने वाले हैं, बाइक टाउन पे। सिर्फ और सिर्फ बाइक टाउन पे ही मिलेंगे, और कहीं ये पूरे बरेली में एग्जॉस्ट ये अवेलेबल ही नहीं है। काफ़ी लाउड है ना, सुन ली। इसको हटाते हैं, दूसरा लगाते हैं एग्जॉस्ट। तो गाइस अब योशीमुरा अल्फ़ा की बारी है। तो अल्फ़ा फिट करते हैं फटाफट से इसमें। तो भाई अल्फ़ा को फिट कर दिया हमने, चेक कर सकते हो आप लोग। तो स्टार्ट करते हैं एक बार। तो स्टार्ट करते हैं 3 2 1। साउंड चेक कर सकते हो, काफ़ी स्मूथ साउंड है, बेसी साउंड है, क्योंकि सारे एग्जॉस्ट जो है बेस से रिलेटेड। तो भाई बेस प्लस लाउडनेस दोनों है इसमें तो भाई, और दोनों ही बहुत ज़्यादा है। दोनों ही बहुत ज़्यादा। तो गाइस अभी तक हम लोगों ने ये 4 एग्जॉस्ट ट्राई कर लिए हैं। अब लेके आते हैं एक अपना लास्ट फाइनल एग्जॉस्ट, जो कि बहुत ज़्यादा लाउड होने वाला है। तो एक्रापोविक हेक्सागन हम लोगों ने लगा दिया है। लुक काफ़ी सेक्सी सा है, छोटा सा है, कॉम्पैक्ट सा है, पता भी नहीं चल रहा है लगा हुआ है एग्जॉस्ट कोई। तो गाड़ी स्टार्ट कर देते हैं। 3 2 1। देखा ना, क्यों ही नहीं इसको लोगों के दिलों की जान बोला गया है। अरे भाई बहुत लाउड है यार। बहुत लाउड है, देखा ना काफ़ी। मैंने बोला था ना बहुत लाउड होने वाला है ये एग्जॉस्ट। तो अब इन सब एग्जॉस्ट में सबसे ज़्यादा लाउड यही है, बाकी सारे ये बेसी एग्जॉस्ट हैं सारे। चेक कर सकते हो। R9 योशीमुरा एक्रापोविक डुअल बैरल एंड योशीमुरा, ये कौन सा है भाई? अल्फा। योशीमुरा अल्फ़ा एंड एक्रापोविक हेक्सागन। तो भाई सारे एग्जॉस्ट हम लोग ने लगभग लगा लिए हैं। टॉप 5 मोस्ट डिमांडिंग एग्जॉस्ट यहाँ पर होने वाले हैं जो हमने रखे हैं सारे। तो इनमें से कोई सा भी परचेज़ करना है तो गौरव भैया की शॉप पे आ सकते हैं आप लोग। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना एंड कमेंट कर देना। एंड एग्जॉस्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।